बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, दिस इज़ योर लेक्चर नंबर 1 ऑफ बीएस 8 सेमेस्टर। इन दिस सेमेस्टर यू विल स्टडी द कोर्स कंटेंट ऑर्गेनोमेटालिक्स। इन द फर्स्ट वीक यू विल स्टडी द फंडामेंटल्स ऑफ ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स, हिस्ट्री एंड इंट्रोडक्शन टू ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स। बट इन द फर्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस द इंट्रोडक्शन टू ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स एंड हिस्ट्री ऑफ ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स। स्टूडेंट्स, नाउ वी विल डिस्कस द फ्रंटियर्स इन ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री। ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री फ्रंटियर्स को डिस्कस करने से पहले आपको पता हो कि ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री क्या है। तो ऑर्गेनोमेटैलिक केमिस्ट्री जो है, दैट इज़ द केमिस्ट्री ऑफ कंपाउंड्स कंटेनिंग मेटल टू कार्बन बॉन्ड्स। इनके अंदर डायरेक्ट मेटल टू कार्बन बॉन्ड जो है एग्जिस्ट करना मस्ट है। अगर मेटल टू कार्बन बॉन्ड एग्जिस्ट नहीं करेगा तो ऐसी केमिस्ट्री को हम ऑर्गेनोमेटैलिक केमिस्ट्री नहीं कहेंगे। और ऐसे कंपाउंड्स जिनके अंदर डायरेक्ट मेटल टू कार्बन बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा, डायरेक्ट मेटल टू कार्बन बॉन्ड, तो ऐसे कंपाउंड्स को हम कहते हैं ऑर्गेनोमेटैलिक कंपाउंड्स। स्टूडेंट्स, इसी तरह अगर हम नेक्स्ट डेफिनेशन देखें ऑर्गेनोमेटैलिक केमिस्ट्री की, तो वो है इंटरेक्शन ऑफ ऑर्गेनिक लिगेंड्स विद मेटल। ऑर्गेनिक लिगेंड्स जो हैं, जैसे कि आप कहते हैं कि ऑर्गेनिक लिगेंड्स जो हैं, इसमें कार्बन बेस्ड लिगेंड्स इंक्लूड होते हैं, और इनमें कार्बन बेस्ड लिगेंड्स का इंटरेक्शन होता है, डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है किसके साथ, मेटल्स के साथ। तो नेक्स्ट है कि ऑर्गेनोमेटैलिक केमिस्ट्री जो है, दैट प्रोवाइड्स यू एन इंटरफेस बिटवीन इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के मिड में जो है, हम कहते हैं ऑर्गेनोमेटैलिक केमिस्ट्री आती है। तो इसमें जो है इनऑर्गेनिक क्या प्रोवाइड करता है आपको, दैट इज़ द सबसेट ऑफ कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, वेयर एज ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो है, दैट इज़ द सबसेट ऑफ सिंथेटिक मैथड्स, इसमें सारी सिंथेसिस इंक्लूड होगी। So all these basics provides you the frontiers in organometallic chemistry. Students, here you have discussed that organometallic chemistry provides a link, an interface between inorganic and organic chemistry, and the inorganic portion includes your coordination chemistry. So what's the difference between organometallic chemistry and coordination chemistry? Coordination chemistry involves a pure coordinate covalent bond between metal and ligand, that is a pure coordinate covalent bond between metal to ligand. And whereas in organometallic chemistry there is a bonding interaction which is more or less covalent in nature, and there is an interaction of organic ligands with metals, and there is a direct metal to carbon bond exists in organometallic compounds. Students, in organometallic chemistry, your metal is found in its reduced form, whereas the ligand may be alkene, alkyl, alkyne, carbonyl, CO, aromatic, and heterocyclic, etc. Here we have discussed the nature of metal that is found in its reduced form. Metal is found in its reduced form. Now, the ligand's nature is, ligands may be neutral to electron donors, anionic to electron donor ligands, and anionic 4 electron donors and 6 electron donors. The examples are, neutral to electron donors includes phosphines, carbonyl, and alkenes, alkynes. And alkynes have two kinds of nature, that is, they can act as neutral to electron donors as well as they can donate 4 electrons as well, and nitriles. While anionic 2 electron donors includes halide, methyl, alkyl, phenyl, and hydride. Anionic 2 electron donors can also donate 4 electrons as well. Anionic 4 electron donors includes allyl, C3H5 negative, oxide, sulfide, and imide and alkylidene complexes. Whereas inorganic imides, alkoxide and thiolate phosphides are also included in anionic 4 electron donor ligands. Whereas anionic 6 electron donors includes cyclopentadienyl ligand and oxide ligand as well. Here is the category of Z ligands that do not bring electrons to the metal, because these ligands are deficient of electrons, so they cannot donate electrons to the metal.
बिकॉज आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर जो बोरॉन है और इसी तरह यहाँ पर जो एल्यूमिनियम है, दीज आर डेफिशेंट इलेक्ट्रॉन सेंटर्स, सो दे कैन दे डू नॉट ब्रिंग इलेक्ट्रॉन्स टू द मेटल, मेटल्स को इलेक्ट्रॉन्स नहीं देंगे. स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे बॉन्डिंग इंटरेक्शन को. बॉन्डिंग इंटरेक्शन या बॉन्डिंग मोड जो है कौन सा एग्जिस्ट करता है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स में. तो बॉन्डिंग इंटरेक्शन जो है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स में वो मोर और लेस कवलेंट इन नेचर होता है. स्टूडेंट्स, हियर द क्वेश्चन अराइजेज दैट मेटल नाइट्रोसिल्स आर कैटेगराइज्ड एज ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड. जैसे कि मैंने आपको डिस्कस किया कि जितने भी ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स हैं उनके अंदर डायरेक्ट मेटल टू कार्बन बॉन्ड होना मस्ट है. तो यहाँ पर जो मेटल नाइट्रोसिल्स हैं इनके अंदर तो डायरेक्ट मेटल टू नाइट्रोजन बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहा है, तो फिर इनको ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में क्यों कंसिडर किया जाता है. तो हमारे पास जो इसका इसकी रीज़न है वो ये है कि सिंपली ड्यू टू द बॉन्डिंग इंटरेक्शन, क्योंकि बॉन्डिंग इंटरेक्शन जो है इन ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स वो कवलेंट इन नेचर होता है, मोर और लेस कवलेंट इन नेचर. तो जो मेटल नाइट्रोसिल्स हैं इनके अंदर भी जो बॉन्डिंग इंटरेक्शन है वो मोर और लेस कवलेंट इन नेचर है, दैट्स वाई दे आर कैटेगराइज्ड एज ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स. नेक्स्ट स्टूडेंट्स, हम ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की एग्जांपल्स को डिस्कस कर लेते हैं. ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स में आ जाते हैं आपके पास मेटल नाइट्रोसिल्स आ जाते हैं, मेटल हाइड्राइड्स आ जाते हैं, एंड थर्ड कैटेगरी इज मेटल फॉस्फीन्स. तो इनके अंदर भी यहाँ पर आपसे क्वेश्चन किया जाए कि मेटल नाइट्रोसिल्स जो हैं, मेटल हाइड्राइड्स और मेटल फॉस्फीन्स जो हैं इनके अंदर तो मेटल टू कार्बन डायरेक्ट मेटल टू कार्बन बॉन्ड नहीं है. जैसे कि मेटल नाइट्रोसिल्स में मेटल टू नाइट्रोजन बॉन्ड है डायरेक्ट, इसी तरह मेटल हाइड्राइड्स में जो है मेटल टू सॉरी यहाँ पर मेटल टू नाइट्रोजन बॉन्ड है, और मेटल हाइड्राइड्स में मेटल टू हाइड्रोजन बॉन्ड डायरेक्ट मेटल टू हाइड्रोजन बॉन्ड है, एंड मेटल फॉस्फीन्स में डायरेक्ट मेटल टू फॉस्फोरस बॉन्ड है. तो फिर भी इनको कैटेगराइज किया गया है एज ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड. तो रीज़न ये बनती है कि इनके अंदर जो है बॉन्डिंग इंटरेक्शन मोर और लेस कवलेंट इन नेचर है, दैट्स वाई दीज आर कैटेगराइज एज ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स. स्टूडेंट्स, हियर अनदर क्वेश्चन अराइजेज दैट मेटल कार्बाइड्स दैट इन मेटल कार्बाइड्स देर इज अ डायरेक्ट मेटल टू कार्बन बॉन्ड एग्जिस्ट बट दे आर नॉट इंक्लूडेड इन ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स, वाई. तो यहाँ पर जो है आपको पता है कि मेटल कार्बाइड्स हैं, इनके अंदर मेटल टू कार्बन डायरेक्ट बॉन्ड है, तो इनको तो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में होना चाहिए, यानी कि इनको ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड होना चाहिए. लेकिन ये ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स जो है इनको की कैटेगरी में नहीं आते. तो इसकी रीज़न ये है कि जो बॉन्डिंग इंटरेक्शन जो है इन मेटल कार्बाइड्स के अंदर वो आयोनिक इन नेचर है, जबकि ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स जो हैं उनके अंदर जो बॉन्डिंग इंटरेक्शन जो होता है वो कवलेंट इन नेचर होता है. तो यहाँ पर ये आयोनिक इन नेचर है, तो इसी वजह से मेटल कार्बाइड्स को हम ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स की कैटेगरी में नहीं रखते. स्टूडेंट्स, यहाँ पर कुछ टर्म्स हैं जो कि मोस्टली यूज की जाती हैं ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री में, जिसमें सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं ऑर्गेनो ट्रांजिशन मेटल केमिस्ट्री. तो ऑर्गेनो ट्रांजिशन मेटल केमिस्ट्री में जैसे कि वर्ड है ट्रांजिशन मेटल, तो जो कि आपको पता है कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स जो हैं वो सारे के सारे ट्रांजिशन मेटल हैं. तो अगर हम ये टर्म यूज़ करते हैं कि ऑर्गेनो ट्रांजिशन मेटल केमिस्ट्री, तो इसमें आपके पास जो है जो मेटल होगा वो ट्रांजिशन मेटल जो कि डी ब्लॉक एलिमेंट होगा. जबकि ऑर्गेनो एक्टिनाइट केमिस्ट्री हैज़ द वर्ड इंडिकेट्स एक्टिनाइट, तो ये इसमें जो मेटल होगा वो एक्टिनाइट सीरीज से लिया जाएगा. ऑर्गेनो लेंथेनाइट केमिस्ट्री जो है इसमें जो लेंथेनाइड वर्ड इंडिकेट कर रहा है कि ये जो मेटल होगा वो ऑर्गेनो मेटल जो होगा वो लेंथेनाइड सीरीज से लिया जाएगा. इसी तरह मेन ग्रुप ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री जो है वो आपको बता रही है कि जो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड होगा वो उसमें जो मेटल होगा वो मेन ग्रुप एलिमेंट होगा या मेन ग्रुप एलिमेंट से लिया जाएगा. Students, here are some of the applications of organometallic compounds and organometallic chemistry. The first application is it provides you a most interesting and most rapidly growing areas of chemical research. Chemical research में जो है organometallic chemistry की बहुत ज़्यादा applications हैं. इसके अलावा जो इसकी second application है उसको हम discuss करते हैं कि it provides
or it encompasses a wide variety of chemical compounds and chemical reactions containing both sigma and pi bonds between metal atoms and carbon. के इनके अंदर जो है ये आपको बहुत सारे वैरायटी ऑफ कंपाउंड्स देंगे, ऑर्गेनिक मेटेलिक कंपाउंड्स जो कि जिनके अंदर जो है सिग्मा एंड पाई बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा बिटवीन मेटल एटम एंड कार्बन के दरमियान में. इसके अलावा इट आल्सो इंक्लूड्स नंबर ऑफ क्लस्टर कंपाउंड्स. क्लस्टर कंपाउंड्स क्या होते हैं, जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा मेटल टू मेटल बॉन्ड एग्जिस्ट करता है, उनको हम क्लस्टर कंपाउंड्स कहते हैं. तो वो भी जो है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री में जो है इसकी फॉर्मेशन होगी. तो ये इसकी एप्लीकेशन है. एंड इट्स थर्ड एप्लीकेशन इंक्लूड्स और इट्स हैज़ एन एप्लीकेशन एज इन द एरिया ऑफ कैटालिसिस एंड विच प्रोवाइड्स सिग्निफिकेंस टू द इंडस्ट्रियल फॉर द इंडस्ट्रियल इंटरेस्ट. स्टूडेंट्स नाउ वी विल डिस्कस द applications of organometallic compounds in some other disciplinary areas. In other disciplinary areas that includes industrial processes, organic synthesis, biochemistry, material sciences and green chemistry. First of all, we will discuss the applications of organometallic compounds in industrial processes. In industrial processes, it has applications as catalysis. Jitne bhi catalyst honge, catalyst jo ke discovery jinki di gayi, jaise ke start mein, early history mein, jo hai Schrock catalyst and Grubb catalyst, ye sare catalyst ki jo hai discovery hui, तो वो सारे कैटलिस्ट जो हैं ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स बेस्ड करते हैं ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स पे. तो जो है इस तरह से इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस में इसकी एप्लीकेशंस हैं. नेक्स्ट है ऑर्गेनिक सिंथेसिस में इसकी एप्लीकेशंस को अगर हम डिस्कस करें तो आ जाती है ऑर्गेनिक सिंथेसिस में इट इंक्लूड्स द सिंथेसिस ऑफ ऑल द ऑर्गेनिक मटेरियल्स. नेक्स्ट इज बायोकेमिस्ट्री. बायोकेमिस्ट्री में दे आर यूज्ड एज मेटालोएंजाइम्स एंड विच इन्वॉल्व्स ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स एज एन इंटरमीडिएट. इसमें ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स को हम यूज कर रहे होते हैं एज एन इंटरमीडिएट, एज एन इंटरमीडिएट जो कि रिएक्शन को प्रोसीड करेंगे और हमारे पास जो है जो हमारी एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट्स होती हैं वो हमें मिलती हैं. नेक्स्ट जो है आ जाता है आपके पास थर्ड फोर्थ में मटेरियल साइंसेज. तो मटेरियल साइंसेज जो हैं दैट आर यूज्ड इन मटेरियल साइंसेज ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स आर यूज्ड एज अ प्रिकर्सर फॉर द सिंथेसिस ऑफ मटेरियल्स. एज अ प्रिकर्सर हम इनको यूज़ करते हैं. तो हम कहते हैं कि एज अ प्रिकर्सर अगर देखा जाए, प्रिकर्सर क्या होता है, इनिशिएटर जो कि रिएक्शन को स्टार्ट कर रहा है, स्टार्टिंग मटेरियल होता है. तो एज अ प्रिकर्सर हम इनको यहाँ पर यूज़ करते हैं ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स को फॉर द सिंथेसिस ऑफ मटेरियल्स. तो मटेरियल की सिंथेसिस होती है. अब मटेरियल्स जो हैं वो आ जाते हैं आपके पास, पॉलीइथिलीन आ जाती है. इसी तरह जो है हमारे पास जो है पॉली इथिलीन के अलावा पॉली विनाइल क्लोराइड जो कि पॉलीमर्स हैं ये दोनों. तो पॉलीइथिलीन भी प्लास्टिक, ऐसे प्लास्टिक्स जो है हमें प्लास्टिक मटेरियल मिल जाता है. पॉली विनाइल क्लोराइड जो कि पीवीसी भी, ये भी प्लास्टिक हैं जिससे टॉयज वगैरह बनते हैं सारा कुछ. इसी तरह जो है इट हैज़ ऑल्सो एप्लीकेशंस इन इन द सॉलिड स्टेट रिएक्शंस. इसके अलावा पायरोलिसिस में जो है इसका रोल है मटेरियल साइंसिस का. पायरोलिसिस में, पायरोलिसिस क्या है, पायरोलिसिस की बात करें तो हम कहते हैं कि दिस इज एक्चुअली द थर्मल डीकम्पोजिशन ऑफ मटीरियल्स. इसमें क्या होगा कि आपके जो मटीरियल्स होंगे उनको थर्मली डिकम्पोज किया जाएगा. तो थर्मल डीकम्पोजिशन ऑफ मटीरियल्स उसको हम कहते हैं पायरोलिसिस. लेकिन थर्मल डिकम्पोजिशन है, वर्ड इंडिकेट कर रहा है कि थर्मल यानी कि अंडर हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर जो है हम जो मटीरियल्स हैं उनको ब्रेक डाउन करेंगे. तो अगर हम कहते हैं कि जो पायरोलिसिस भी अगर हम देखें तो हम दो तरह की पायरोलिसिस होती है. पायरोलिसिस दो काइंड्स की हैं, जिसमें आपके पास आ जाती है कंट्रोल्ड पायरोलिसिस एंड अनकंट्रोल्ड पायरोलिसिस. तो कंट्रोल्ड पायरोलिसिस की बात करें तो हम कहते हैं कि अगर हम कंट्रोल्ड पायरोलिसिस हो रही है तो वी गेट द एक्सपेक्टेड टारगेटेड प्रोडक्ट्स, कंट्रोल्ड है. और अगर अनकंट्रोल्ड पायरोलिसिस होगी, अनकंट्रोल्ड पायरोलिसिस,
तो हमारे पास जो है नंबर ऑफ बाय प्रोडक्ट्स मिलेंगी। तो कंट्रोल्ड पायरोलिसिस हमारे लिए जो है वो फ्रूटफुल है, अनकंट्रोल्ड पायरोलिसिस जो है हमारे लिए फ्रूटफुल नहीं है। लेकिन अगर हमें नंबर ऑफ बाय प्रोडक्ट्स चाहिए तो हम अनकंट्रोल्ड पायरोलिसिस जो है वो हमारे लिए बेनिफिशियल होगी। नेक्स्ट है दैट इज ग्रीन केमिस्ट्री। ग्रीन केमिस्ट्री को डिस्कस करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि ग्रीन केमिस्ट्री जो है दैट इज़ यूज्ड टू मेक एनवायरनमेंट फ्रेंडली। ये जो है एनवायरनमेंट को अगर आपने फ्रेंडली बनाना है, फ्रेंडली एनवायरनमेंट के लिए हम इसको यूज़ करते हैं ग्रीन केमिस्ट्री को। और इसमें जो है हम लेस केमिकल्स और लेस सॉल्वेंट्स जो हैं उनको यूज़ करते हैं इन ऑर्डर टू मेक आवर एनवायरनमेंट फ्रेंडली। Students, next we will proceed towards the history of organometallic compounds and we will study the history or discovery of first organometallic compound. That starts from 1760s and the history of organometallic compound includes the year from 1760 and up to 17 from 1760 up to 2010. Let's start from 1760. In 1760, Lewis Cadet, Lewis Clark Cadet, L.C. Cadet investigates invisible inks that are based on cobalt salts. इसने investigate किया था invisible ink को जो कि based कर रही थी cobalt salts से, and he used arsenates to prepare invisible inks. और इसमें जो इसने रिएक्शन यूज़ किया है वो है दैट इज़ डाई आर्सेनिक ट्राई ऑक्साइड, दैट इज़ डाई आर्सेनिक ट्राई ऑक्साइड एंड ही रिएक्टेड दिस डाई आर्सेनिक ट्राई ऑक्साइड विथ पोटाशियम, फोर मोल्स ऑफ पोटाशियम एसीटेट एंड इट प्रोड्यूसेस अ प्रोडक्ट दैट इज़ कॉल्ड एज केकेडॉयल एंड दिस केकेडॉयल इज़ द फर्स्ट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड डिस्कवर्ड बाय एलसी कैडेट। स्टूडेंट्स, हमने प्रीवियस स्लाइड में डिस्कस किया था कि फर्स्ट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, अब हम डिस्कस करने लगे हैं डिस्कवरी ऑफ फर्स्ट ट्रांजिशन मेटल ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। ट्रांजिशन मेटल यानी कि अब जो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है उसके अंदर जो है वो ट्रांजिशन मेटल जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है। तो ट्रांजिशन मेटल की बात करें तो जो फर्स्ट ट्रांजिशन मेटल ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है वो 1827 में जो है रिपोर्ट किया गया, डिस्कवर किया गया, और विच इज़ द फर्स्ट प्लैटिनम ऑलिफिन कॉम्प्लेक्स। इसको प्लैटिनम ऑलिफिन कॉम्प्लेक्स इसी वजह से कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर जो है प्लैटिनम जो है वो मेटल सेंटर है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और प्लैटिनम ऑलिफिन कॉम्प्लेक्स यूँ कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जो इसके साथ जो कॉम्प्लेक्स के अंदर जो इसके मेटल के साथ जो लिगेंड लिंक्ड है वो है ऑलिफिन, दैट इज अल्कीन। तो इसी वजह से हम इसको कहते हैं प्लैटिनम ऑलिफिन कॉम्प्लेक्स, और इसका जो नेम है इस कंप्लीट कॉम्प्लेक्स का इसको हम कहते हैं जी सॉल्ट, एंड दिस इज प्रिपेयर्ड बाय द रिएक्शन ऑफ पोटाशियम क्लोराइड विद प्लैटिनम डाइक्लोराइड इन द प्रेजेंस ऑफ एथानोल एज अ सॉल्वेंट अपॉन डिहाइड्रेशन एंड इट विल गिव यू अ जीज सॉल्ट एंड दिस इज द फर्स्ट ट्रांजिशन मेटल ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड रिपोर्टेड। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वी विल डिस्कस द हिस्ट्री ऑफ ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स फ्रॉम ईयर 1900 टू 1950 एंड लेट्स स्टार्ट फ्रॉम 1863। In 1863, Charles Friedel and James Croft prepare organochlorosilanes. Organochlorosilanes by the reaction and the resultant product is RnSiCl4N. Organochlorosilanes को prepare किया इन्होंने Friedel and Croft ने, and in 1890 लगविग मोंड जो है साइंटिस्ट ही डिस्कवर्ड टेट्राकार्बोनिल निकल। टेट्राकार्बोनिल निकल जो है दैट इज आल्सो कॉल्ड एज होमोलेप्टिक कंपाउंड। होमोलेप्टिक कंपाउंड हम इसको क्यों कहते हैं, टेट्राकार्बोनिल निकल को हम कहते हैं होमोलेप्टिक, दिस इज कॉल्ड एज होमोलेप्टिक कंपाउंड।
होमोलेप्टिक कंपाउंड इसको इसलिए कहा जाता है कि बिकॉज इट कंटेन्स वन टाइप ऑफ लिगेंड्स, सारे के सारे इसके अंदर जो चार कार्बोनल्स हैं वो सेम नेचर के हैं, तो एक टाइप के लिगेंड्स जब एग्जिस्ट करते हैं तो ऐसे कंपाउंड्स को हम कहते हैं होमोलेप्टिक कंपाउंड. सो टेट्रा कार्बोनिल निकल जो कि एक वोलेटाइल लिक्विड है वो होमोलेप्टिक कंपाउंड है एंड दिस इज यूज फॉर द रिफाइनिंग ऑफ निकल. इसको हम निकल की रिफाइनिंग के लिए यूज करते हैं. नेक्स्ट है 1893 में अल्फ्रेड वर्नर, ही डेवलप्ड मॉडर्न आइडियाज ऑफ कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, जो है उसको इसने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया और इसमें इसने जो वर्नर थ्योरी दी है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में, तो उसको डिस्कस किया 1893. नेक्स्ट है इन 1899 देयर इज एन इंट्रोडक्शन ऑफ ग्रिगनार्ड रिएजेंट, इंट्रोड्यूस करवाया गया ग्रिगनार्ड रिएजेंट को जो कि क्या है, अल्काइल मैग्नीशियम हेलाइड कॉम्प्लेक्स है. तो बाय द रिएक्शन ऑफ अल्काइल हेलाइड विद मैग्नीशियम इन द प्रेजेंस ऑफ डाइथाइल एथर, और आपके पास जो है नंबर ऑफ इसे आप बाय प्रोडक्ट्स आप बना सकते हैं. नेक्स्ट है इन 1912 विक्टर ग्रिगनार्ड को इस जो है ग्रिगनार्ड रिएजेंट को इंट्रोड्यूस करवाने के बेसिस पे इनको नोबेल प्राइज जो है दिया गया 1912 में, विक्टर ग्रिगनार्ड को एंड पॉल सबैटियर को. इन 1919 में जो हेन साइंटिस्ट है जिसने जो है पाई कॉम्प्लेक्स जो है वो बनाया, दैट इज पोली फिनाइल क्रोमियम, और बाय द रिएक्शन ऑफ क्रोमाइल ट्राइक्लोराइड क्रोमियम ट्राइक्लोराइड विद फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड, एंड दिस इज कॉल्ड, दिस कॉम्प्लेक्स इज कॉल्ड एज पोलीफिनाइल क्रोमियम. दिस इज पोलीफिनाइल क्रोमियम विच इज अ पाई कॉम्प्लेक्स. एंड इन 1917 श्लैंक प्रिपेयर्ड लिथियम अल्काइल्स वाया ट्रांस अल्काइलेशन प्रोसेस फ्रॉम डाई अल्काइल मरकरी, फ्रॉम डाई अल्काइल मरकरी ही प्रिपेयर्ड लिथियम अल्काइल्स. एंड लेटर ऑन इन 1930 जीगलर एंड गिलमान सिंप्लीफाई ऑर्गेनोलिथियम प्रेपरेशन, ऑर्गेनो जैसे कि विक्टर ग्रिगनार्ड ने ऑर्गेनो मैग्नीशियम कंपाउंड्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस करवाए, तो लेटर ऑन जीगलर एंड गिलमैन ने जो है वो ऑर्गेनोलिथियम कंपाउंड्स की प्रेपरेशन की एंड बाय यूजिंग एथर एंड अल्काइल हेलाइड मेटलेशन प्रोसेस. एंड लेटर ऑन इन 1909 में जो साइंटिस्ट है पोप 1909 में फर्स्ट सिग्मा अल्काइल कॉम्प्लेक्स जो है इसने डिस्कवर किया, और जो कि क्या है ट्राई मिथाइल, यानी कि तीन मिथाइल ग्रुप इसके साथ अटैच हैं, तो हम इसे कहते हैं ट्राई मिथाइल प्लैटिनम आयोडाइड. तो प्लैटिनम जो है यहाँ पर मेटल सेंटर है और इसको हम फर्स्ट सिग्मा अल्काइल कॉम्प्लेक्स कहते हैं. एंड इन द ईयर 1930 रिदिन ने जो है फर्स्ट आप कहते हैं कि फर्स्ट डाइन कॉम्प्लेक्स इंट्रोड्यूस करवाया. डाइन क्यों कह रहे हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर दो अल्टरनेट डबल एंड सिंगल बॉन्ड्स एग्जिस्ट कर रहे हैं, और ये जो कॉम्प्लेक्स है ये वाला जो पार्ट है इसको हम कहते हैं ब्यूटाडाइन. तो ब्यूटाडाइन है, और यहाँ पर जो मेटल सेंटर है यहाँ पर आयरन है, और ये जो तीन कार्बोनिल जो है ये एग्जिस्ट कर रहे हैं एज कार्बोनिल लिगेंड्स, और इस कॉम्प्लेक्स को हम कहते हैं फर्स्ट डाइन कॉम्प्लेक्स जो कि रिपोर्ट किया गया 1930 में बाय रीदिन. लेटर ऑन इन 1931 आफ्टर वन ईयर हेबर ने क्या किया कि फर्स्ट हाइड्राइड कॉम्प्लेक्स जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया, इसकी डिस्कवरी हुई हाइड्राइड कॉम्प्लेक्स की, फर्स्ट हाइड्राइड कॉम्प्लेक्स की, और इसमें आयरन जो है दैट इज यूज एज अ मेटल सेंटर, दैट इज अ मेटल सेंटर. एंड हेयर दिस हाइड्रोजन एंड दिस हाइड्रोजन दे आर यूज एज हाइड्राइड लिगेंड्स, एंड देयर इन दिस कॉम्प्लेक्स देर आर टू फोर सॉरी फोर कार्बोनिल लिगेंड्स as well. So in this way the discovery of first sigma alkyl complex and first diene complex and first hydride complex takes place. Next we will move in the year from 1950 to 1960. In 1951 to 1952 there is a discovery of ferrocene, which is basically a
sandwiched compound or ferrocene on the name of iron containing compound, ferrous containing, that is iron, Fe. And for this purpose, Kelly, Parson and Miller, these three scientists report the synthesis of ferrocene. And Parson in 1951 reported the following structure for the ferrocene molecule. But later on in 1952, after 1 year after the discovery of this structure, that is reported in Nature Journal, this structure was appeared wrong, and Woodward and Wilkinson gave another structure, which is the correct structure reported in 1952 by Woodward and Wilkinson. This structure, and this is this structure explains that it is a sandwich compound, that is ferrocene is a sandwich compound. Sandwich compound, why it is called a sandwich compound? Because here ferrocene, that is iron metal is sandwiched between these two CP rings. This one is one CP ring, and this is another CP ring. So this is sandwiched, this iron metal is sandwiched between these two CP rings. So these this compound is said to be sandwiched compound. And it is called, also called as metallocene. So metallocene, हम इसे क्यों कह रहे हैं? Metallocene. और metallocenes में की कैटेगरी में हमने इनको रख दिया. And metallocene में यहाँ पर जो मेटल है वो आयरन है. So हम इसको यहाँ पर आयरन मेटल होने की वजह से हम इसको कहते हैं ferrocene. क्योंकि यहाँ पर जो हमारा मेटल है वो आयरन है. So it is ferrocene. अगर यहाँ पर हमारे पास आयरन की जगह निकल हो मेटल, तो हम इसको कहेंगे निकलोसीन. अगर हमारे पास जो है यहाँ पर कोबाल्ट मेटल हो, तो हम इसको कहेंगे कोबाल्टोसीन. तो इस तरह से जो एक जो नई ब्रांच है, दैट इज मेटालोसीन, वो रिपोर्ट की गई. And then in 1973, Nobel Prize was given to Wilkinson and Ernst Otto Fischer on the discovery of these sandwich compounds. Later on in 1955, Ziegler and Natta developed the olefin polymerization process at low pressure by using the mixed metal catalyst. Here is your olefin, or you can say that it is alkene. इसको treat करवाया गया alkyl aluminium, dialkyl aluminium aluminium complex से, और later on इनके reaction से at low, this reaction takes place at low pressure or in the presence of mixed metal catalyst. और ये आपको जो है olefin की polymerization हो रही है, और आपको ये polymer मिल रहा है, olefin polymer की form में, polymeric form में मिलेगा. Next is Ziegler-Natta polymerization. Giulio-Natta and Carol Ziegler got Nobel Prize in 1963 for his for the discovery of Ziegler-Natta catalyst, for the discovery of Ziegler-Natta catalyst. And Ziegler and Giulio-Natta both uses propylene and polymerizes this propylene and got the polypropylene as a product. And this polypropylene was made up of two fractions, and one fraction is amorphous and another one is crystalline. As the word indicate, amorphous, तो amorphous का मतलब आपको पता है, जिसे हम कहते हैं shapeless, कोई proper shape ना हो जिसकी, तो shapeless जिसे हम कहते हैं atactic, and crystalline जो कि है proper shape, जिसमें होती है proper symmetry होती है, जिसको हम कहते हैं tactic. तो ये जो दो फ्रैक्शंस इसने जो है पॉलीप्रोपाइलीन की दी, एंड दिस पॉलीप्रोपाइलीन विच इज द रिजल्टिंग प्रोडक्ट आफ्टर द पॉलीमराइजेशन ऑफ प्रोपाइलीन, दिस इज नॉट प्रोड्यूस्ड इन रेडिकल इनिशिएटेड रिएक्शंस. रेडिकल इनिशिएटेड रिएक्शन से आप इसको प्रिपेयर नहीं कर सकते, सिर्फ और सिर्फ ये आप प्रिपेयर करते हैं बाय द प्रोसेस ऑफ पॉलीमराइजेशन विच वॉज कैरिड आउट बाय जीगलर एंड नाटा
दोनों साइंटिस्ट ने इसको जो है इस पर काम किया और इस तरह से पोलीमराइजेशन की, जितने भी प्लास्टिक मटेरियल्स हैं, पोली प्रोपाइलिन, पोली विनाइल क्लोराइड एंड पोली स्टाइरिन एक्सेट्रा, इसी तरह जो है यहाँ पर दोनों स्ट्रक्चर भी बताए हुए हैं, जो कि मैंने अभी आपको बताया कि अमर्फस एंड क्रिस्टलाइन। तो अमर्फस ये कंट्रोल करते हैं पोलीमेरिक टैक्टिसिटी के, जो कंपाउंड है वो ए टैक्टिक है या फिर जो है ए टैक्टिक है या फिर टैक्टिक नेचर का है। नेक्स्ट स्लाइड इंक्लूड्स द हिस्ट्री ऑफ ऑलिफिन मेटाथेसिस। इन 1964 बैंक्स रिपोर्ट द फर्स्ट एग्जांपल फॉर द डिस्कवरी ऑफ ऑलिफिन मेटाथेसिस एंड फॉर दिस पर्पस ही यूज्ड टू डिफरेंट काइंड ऑफ अल्कीन्स बिकॉज हियर दिस अल्कीन कंटेन्स ऑल द अल्काइल ग्रुप्स दैट आर ऑफ सेम नेचर आर वन and this alkene contains alkyl groups that are of different nature to this alkene, to first alkene. So this is R2 and this is R1. So after the reaction between these two in the presence of a catalyst, we got the olefin metathesis, the product that is the combination of combination of these two alkenes or olefins. In 1971, or you can say that Wes Chauvin proposes the mechanism for olefin metathesis, and in 1974, Schrock synthesizes first metal alkylidene complex. That is, in 1974, this first alkylidene complex contains tantalum metal, and there is a direct carbon to metal double bond. Here is carbon. Here is carbon, so here is a direct metal to carbon double bond. So this complex is called as alkylidene complex, metal alkylidene complex. And in 1975, Schrock prepared or synthesized first methylene complex that contains CH2 bond that bonds to the metal. There is also a metal to carbon double bond, and so this complex is also an example of alkylidene complex. But here the alkylidene is carbon attached to the metal center, that is tantalum is a methylene group, so it is first methylene complex reported by Schrock in 1975. And later on in 1976, Schrock discovered or reported first alkylidene complex. What's the difference between this alkylidene complex and alkylidene complex? So the difference is that here there's a carbon to metal double bond, but in the case of first alkylidene complex, there is metal to carbon triple bond exists between this complex. So the discovery of these the first alkylidene and alkylidene complex was reported by Schrock in 1974 up to 1976. In 2005, Nobel Prize was given to Schrock on his Schrock and Grubbs on his discovery of Schrock catalyst and Grubbs catalyst. And these Schrock and Grubbs catalyst contains two kinds of generation, first generation and second generation. In these both generation, there is a carbon to metal double bond between them. So this is also an example of catalyst containing alkylidene. This is Grubbs catalyst also contains carbon to metal double bond. So this is the first generation. And in the second generation, there is also a carbon to metal double bond. And in the
Grubbs catalyst, they also a carbon to metal double bond. So these catalysts are also the examples of alkylidene catalysts, alkylidene based catalysts. Later on in the year 2010, Nobel Prize was given to Akira Suzuki for the preparation of carbon to carbon coupling reactions, for the formation of carbon to carbon coupling reactions by the reaction of alkyl halide with alkyl with metal alkyls in the presence of catalyst, mostly used catalyst in the Suzuki reaction, carbon to carbon coupling reactions are palladium based catalyst. And here is the product that contains carbon to carbon coupling reaction, and the byproduct is metal halide. Here is the complete mechanism of Suzuki carbon to carbon coupling reactions, or you can say that Suzuki reaction, that involves four major steps: oxidative addition, transmetallation, isomerization, and reductive elimination. We will discuss this in detail. This is overall history of organometallic compounds. स्टूडेंट्स, इस लेक्चर से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरीज है, कोई क्वेश्चन है, तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं. थैंक यू सो मच.